दोस्तों नमस्कार। आज हम जो है नेजल ग्रेनुलोमा ये भैंस को हुआ है, इसको हम दूसरे नामों से भी जानते हैं, शिस्टोसोमियासिस या स्नोरिंग डिजीज़ या नकड़ा रोग कहते हैं। ये पैरासाइट पशुओं की नाक के अंदर रहते हैं, इससे शिस्टोसोमियासिस होता है। इटियोलॉजी में पैरासाइट जो होता है शिस्टोसोमा नेजेलिस या शिस्टोसोमा बोविस। इस पैरासाइट में शिस्टोसोमा वंश के अन्य पैरासाइट की तरह नर व मादा अलग अलग होते हैं। ये ग्रेनुलोमा 5 से 11 मिलीमीटर लंबाई के होते हैं तथा पशुओं की नाक में म्यूकस मेम्ब्रेन के नीचे रक्त सिराओं यानी वेन में एब्सेस बनाते हैं। प्रायः यह रोग भेड़, बकरी, घोड़ों, गाय, भैंस में पाया जाता है। भारत में इन पशुओं में शिस्टोसोमा पैरासाइट बहुतायत मात्रा में पाया जाता है। मनुष्य में इस रोग से त्वचा में लक्षण प्रकट होते हैं और इसका सिम्पटम देखा जाए तो इसमें जो है बराबर जुकाम बनी रहती है और बराबर छींकें आती रहती है तथा नाक के अंदर से म्यूकोपुरुलेंट डिस्चार्ज या मवाद जैसा या लाल खून जैसा निकलता रहता है। छींकने पर नाक की म्यूकस मेम्ब्रेन में सूजन तथा छोटी छोटी एब्सेस बन जाती है। छोटी छोटी गांठों जिसको कि एब्सेस कहते हैं वह नाक के रास्ते में रुकावट पैदा करती है, जिससे उसकी सांस लेने में तकलीफ होती है और घर्र घर्र की आवाज़ आती है, जिसे हम स्नोरिंग साउंड निकलता है और इसी के आधार पर हम इसे स्नोरिंग डिजीज़ भी कहते हैं। प्रायः गाय भैंसों में दूध कम हो जाता है क्योंकि यह जानवर बेचैन रहता है और खाना कम कर देता है और सुस्त रहता है, कमज़ोर हो जाता है। अब डायग्नोसिस अगर देखें तो सिम्टम के आधार पर डायग्नोसिस कर सकते हैं और नेजल डिस्चार्ज या फीकल एग्जामिनेशन के द्वारा जो है भी पता लगाया जा सकता है। और अब अंत में महत्वपूर्ण जो है एस्पेक्ट जो है ट्रीटमेंट का उपचार का होता है, तो इसमें हम एंथियोमेलिन का इंजेक्शन लगाते हैं जिसका केमिकल नेम लिथियम एंटीमोनी थायोमेलेट 6% सॉल्यूशन। तो कैटल में हम 20 ml डीप इंट्रामस्कुलर, हॉर्स में 15 से 20 ml IM देते हैं और साथ में जो भी सिम्टोमेटिक लक्षण है उसका भी इलाज हम करते हैं। और दूसरा केमिकल अगर एंथियोमेलिन नहीं अवेलेबल है तो टार्टार इमेटिक वो 1 से 2% सॉल्यूशन 2 मिलीग्राम पर kg बॉडी वेट के हिसाब से जो है हम इसको देते हैं। और उसके बाद सोडियम एंटीमोनी टार्ट्रेट जो कि 2 मिलीग्राम पर kg बॉडी वेट के हिसाब से 10% डेक्सट्रोज IV दिन में 2 बार 2 दिन तक देते हैं। उसके बाद लास्ट में अगर ये भी नहीं तो एंटीमोसन 1.7 मिलीग्राम पर kg बॉडी वेट के हिसाब से 6 दिन तक देते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को।